दोस्तों, अगर गरीब हो तो वीडियो देख, वरना छोड़कर चले जाना। दोस्तों, गरीबी क्या चीज होती है? कुछ ही लोग जानते हैं। ये एक ऐसा गेम है जो सारे गुब्बारे फोड़ेगा। उसे 1 महीने का राशन और कपड़े फ्री दिया जाए और यह औरत बहुत ही मेहनत सारे गुब्बारे फोड़ देती। और फिर आप लोग खुद देख इस औरत के चेहरे की हंसी कितनी खुश है। औरत क्योंकि यह गरीब। उसके बाद गेम के मुताबिक उसे औरत को 1 महीने का राशन और उसकी लड़की को कुछ कपड़े दिए जाते हैं और वह औरत बहुत ही ज्यादा खुश होती है और सामान लेकर चल देती है। अब आप लोग भी इस वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल।